सभी का एडीएच एजुकेशन में पुनः स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं वोवल पार्ट 3। पिछली कक्षा में मैंने आपको बताया था साउंड ऑफ ए का यूज़ कैसे कैसे करते हैं। मैंने उसमें आपको साउंड ऑफ ए के 10 स्टेप बताए थे। आशा करता हूं कि आपको शायद समझ में आ गया होगा। अगले पायदान पे हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते समय हमारा अगला साउंड है साउंड ऑफ ई। साउंड ऑफ ई में कुछ वर्ड हैं जैसे हैन, पैट, पैड, टेल, पैड, वैट। ये सभी के सभी साउंड ऑफ ई में आते हैं। चलो शुरू करते हैं। स्टूडेंट देखिए, इसमें आप साउंड ऑफ ई में आज आपका पहला स्टेप है साउंड ऑफ ई एन, अर्थात इसको जब पढ़ेंगे तो आपके मुंह से साउंड निकलेगी एन, ए एन एन। एच ई एन हैन, टी ई एन टैन, पी ई एन पैन, डी ई एन डैन, के ई एन कैन, एम ई एन मैन। आपने देखा जब हम इसका उच्चारण करते हैं, उच्चारण करते समय हमारे मुंह से साउंड जो निकलती है वो एन की निकलती है। ये सारे के सारे वर्ड जो हैं साउंड ऑफ ई के हैं। अगले स्टेप पे आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते समय हमारा अगला पायदान जो है वो है सेकंड स्टेप है आपका साउंड ऑफ ई डी। ई डी को साउंड पढ़ते समय एड, एड, एड। साउंड ऑफ एड, एल ई डी लेड, पी ई डी पैड, एफ ई डी फैड, आर ई डी रेड, डब्ल्यू ई डी वेड, बी ई डी बैड। आपने देखा इनको पढ़ते समय हमारे मुंह से साउंड जो निकलता है, उच्चारण जो निकलता है वो एड निकलता है। इसलिए आप जब इसको बच्चों को पढ़ाओ, उन्हें समझाओ, तो आपके मुंह से साउंड जो है एड का निकलना चाहिए। अगला स्टेप जो है हमारा नेक्स्ट स्टेप है आप सभी का साउंड ऑफ ई टी, एट। इसको जब पढ़ेंगे तो आपके मुंह से उच्चारण निकलेगा एट। पी ई टी पैट, जे ई टी जेट, बी ई टी बैट, एस ई टी सेट, एन ई टी नेट, जी ई टी गेट, वाई ई टी येट, एम ई टी मैट, डब्ल्यू ई टी वैट। आपने देखा इनको पढ़ते समय आपके मुंह से उच्चारण जो निकल रहा है, जो साउंड निकल रहा है वो एट का निकल रहा है। ई टी एट, इसका साउंड एट होता है। अगला स्टेप आपका जो नया है, नेक्स्ट स्टेप है आपका चौथा स्टेप है ये साउंड ऑफ ई डबल एल। ई डबल एल, इसको उच्चारण के हिसाब से पढ़ेंगे एल, टी ई डबल एल टेल, एस ई डबल एल सेल, सी ई डबल एल सेल, बी ई डबल एल बेल, एफ ई डबल एल फेल, डब्ल्यू ई डबल एल वेल। इसमें आपने देखा साउंड जो है हमारे मुंह से जो निकल रहा है वो क्या निकल रहा है, एल। इसको एल पढ़ते हैं। और इसके बाद आपका अंतिम चरण जो है साउंड ऑफ ई का, ये आपका अंतिम चरण है, लास्ट स्टेप है साउंड ऑफ ई जी। ई जी का उच्चारण जो आपके मुंह से निकलेगा वो निकलेगा एग, ए गा। इसको पढ़ेंगे छोटा एग गा, एग। एल ई जी लेग, पी ई जी पैग, के ई जी कैग। इस प्रकार से आपने देखा कि इसका उच्चारण जो है वो एग होता है। आपने आज साउंड ऑफ ई के सभी स्टेप पढ़े, सारे के सारे आपको वर्ड बताए गए किस प्रकार से उसका उच्चारण होता है, किस प्रकार से इसको पढ़ते हैं। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियोस भी अच्छी लगी होगी। इसी प्रकार से हमारा वोवल्स का अगला स्टेप जो चलेगा
उसमें हम आपको साउंड ऑफ आई करवाएंगे। नेक्स्ट टाइम हम आपको आई करवाएंगे। अभी तक हमारा ए ई हो चुका है। अगली कक्षा में आपसे मिलेंगे तो उसमें आपको आई का उच्चारण करवाया जाएगा। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आप लोगों से निवेदन है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए, ताकि ये शिक्षा सभी बच्चों तक समान रूप से पहुंच सके।